ये है चिड़िया। ऊपर है, ऊपर इसके अलावा भी बैठी हुई है। टेम्परेचर मेंटेन रहे। ये देखिए ये देखें डव, और ये भी डव देखें। ये डव ने अंडे दिए हुए हैं, देखिए। और ये डव भी अंडों पे बैठी है। ये देखें, ये इस डव ने एक में छोटा बच्चा दिया हुआ है और फिर दोबारा अंडों पे बैठी है। ये छोटे बच्चे एक अलग से रखे हुए हैं, देखिए। और नीचे भी ये देखें पेड़। उसके बाद आगे आ जाए, एक पेड़ आपका ये है, ये भी छोटी है ज़रा, ये देखें। ये अंडे दिए हुए हैं इन्होंने। ये भी है। उसके बाद ये देखें, एक ये है, इसका थोड़ी सी तबीयत ख़राब है। एक ये पेड़ है और एक ये है, ये ऊपर भी है। सेटअप आपने देख लिया, अब आपको पिजन दिखाते हैं। टेडी हैं, दूसरे कबूतर भी हैं और फैंसी भी हैं।